आपको एक कविता सुनाते हैं। कविता का शीर्षक है, शांत हो गया है नदियों का गुस्सा। रौद्र रूप दिखाकर अब शांत है राप्ती, बेग बता रहा है उतरा नहीं है गुस्सा, लाल निशान से कुछ ऊपर ही उफना रहा है। फिर भी माफ़ कर दिया है उसने अपने सभी अपराधियों को, हालांकि जख्म उसका अब भी रिस रहा है, मन भी घायल है और तन भी। फिर भी बर्दाश्त कर रही है वह पीड़ा, क्योंकि वह है सदा नीरा। बस्तियां बसाना जानती है, उजाड़ने पर उसे होती है पीड़ा। बरसात में बढ़ जाता है उसका दर्द, असंख्य बूंदों का साथ मिलने पर हो जाती है व्याकुल, कुछ कुछ बौखला भी जाती है, फिर हो जाती है भयातुर, धारण कर लेती है रौद्र रूप, डराती है हर उस निमित्त को जो बनता है उसके दर्द का कारण। मेहमान की तरह आई बूंदें जब चली जाती हैं सागर में, वह भी लौट जाती है अपने घर। फिलहाल अपने पाट की तरफ लौट रही है एक शांत नदी, जो घायल है मानव की करतूतों से, जो वियोग में है अपने सखियों के चले जाने से, जो पीड़ा में है निर्दोषों के बहाव में आ जाने से। यह तो तय है अब वह लौट जाएगी अपने घर, लेकिन अगली साल फिर आएगी अपनी हद बताने और मानव की हद दिखाने के लिए। बेशक मानव कर ले हदबंदी, लेकिन अतिक्रमण करेगा तो एक झटके में वह भी तोड़ देगी तटबंध, फिर फैल जाएगी विशाल जलराशि और खींच देगी अपनी सरहद। राप्ती की सखी रोहिन भी लौट रही है अपने घर, शांत हो गया है उसका गुस्सा, वह भी वियोग में है कि सखियां चली गई हैं घर। फिर भी वह गुनगुना रही है जिंदगी के गीत, इस उम्मीद में कि फिर होगा अगले साल मिलन। बहन के कदम से कदम मिलाकर चल रही है गोर्रा, कुछ शांत तो कुछ गुस्से में उसका मंथन। लाल निशान से नीचे नहीं है बहन राप्ती की तरह उसका भी गुस्सा, हालांकि बेताब वह भी है। पाट में पहुंचकर सुस्ताने के लिए कई दिनों के तूफान के वेग में थक गया है उसका भी तन बदन। अब वह आराम करना चाहती है, गुनगुनाना चाहती है कोई गीत। अपनी विशाल काया में हरहरा रही है घाघरा नदी, सभी बहनों और सखियों का साथ पाकर खिलखिला रही है वह भी, उछल कूद कर नाच रही है। देख लिया है उसने भी अपनी बहन गंगा का घर, अब नहीं है पहुंचने की कोई बेताबी। मंथर गति में करना चाहती है नृत्य, बहन के प्रति प्रदर्शित करना चाहती है प्रेम, निभाना चाहती है बहनापा। बहन गंगा के अस्तित्व में विलीन होने से पहले मना लेना चाहती है अपने वजूद का उत्सव, कल कल करके गाना चाहती है कोई गीत, जैसे गर्मियों में पहाड़ पर गाती है उसकी सखियां। धन्यवाद मित्रों, उम्मीद करता हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आएगा, तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करना नहीं भूलिए।